दोस्तों आज मेरे पास आया हुआ है बुलेट 350 क्लासिक। इसमें एक साउंड आ रहा था। साउंड किस लिए आ रहा था क्योंकि कभी कभी क्या होता है, जो टाइमिंग गियर होता है, टाइमिंग गियर कहाँ होता है मैं आपको बाद में वो भी खोल के बताऊंगा, क्योंकि हमने खोल के वो भी चेक किया, उसका भी साउंड नहीं आ रहा था। तो इसे साउंड टाइमिंग गियर का भी आता है और ऊपर जो होता है ये देखिए कैम, इसमें भी आवाज़ आता है और वाल का भी आता है। तो अभी आपको एक साउंड सुना दे रहा हूँ, पहले साउंड सुनिए, फिर आपको उसके बारे में बताने जा रहा हूँ किस चीज़ का ये साउंड है, किस चीज़ का आवाज़ आता है। अभी हम एक्स्ट्रा थोड़ा सा पेट्रोल डाल के इसको स्टार्ट करके आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ क्या चीज़ का साउंड आता है। देखिए अभी हम बंद कर दिया इसका साउंड। इसका साउंड ऐसे आवाज़ आता है। साउंड बहुत चीज़ से भी आता है, अब पकड़ने और जिसे परफेक्ट जिसको काम मालूम है वो बराबर वर्ड को समझ सकते, सुन सकते। जिसको नहीं मालूम है तो आपको उनके लिए बता रहा हूँ कि कभी भी ऐसे अगर साउंड आ रहा है तो आपको क्या क्या चीज़ चेक करना है, बाद में उसके बाद में आपको कुछ काम करना है। पहले तो ये जो कवर होता है, वापस रिपीट कर रहा हूँ, हम इसको बाद में, क्योंकि हमने खोल के इसको चेक किया थे, इसमें आता है टाइमिंग गियर 2। उसका जो बुच होता है उसके अंदर बुचिंग रहता है गियर के अंदर, कभी कभी वो कट जाता है, तभी वैसे सेम साउंड आता है। तो वो चेक करने के बाद अगर प्रॉब्लम नहीं है, आपने चेक कर लिया अच्छे से और सही है, तो उसके बाद में आपको देखिए इसका भी जो होता है इसमें भी साउंड आता है, तभी ये भी दोनों सही है, ये और ये दोनों सही है। इसका जो आवाज़ होता है ये वाल के अंदर एक गाइड आता है, कभी कभी वो लूज रहता है या प्ले रहता है, तब इसके अंदर बहुत ज़्यादा साउंड आता है। अभी इसको हम ओपन करने जा रहा हूँ, ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या चीज़ का प्रॉब्लम है। इसको बोला जाता है वाल, और इसको बोलता है वाल गाइड या वाल बुश भी बोल सकते हैं इसको। तो इसको वाल कैसे आता है आपको ये वीडियो में बताने जा रहा हूँ। ये देखिए इसको वाल बोला जाता है और इसको हम निकाल देते, ये निकल गया। निकलने के बाद ये जो होता है अंदर का बुश आपको दिख रहा होगा, अंदर का आपको ये बुश दिख रहा होगा, ये ख़राब हो जाता है, कभी इसमें साउंड आना चालू हो जाता है गाड़ी में। इसमें आपको मैं फिटिंग करके इसको पहले दिखा देता हूँ कितना पहले इसके अंदर आता है। ये देख लीजिए, आप पहले देखिए, गौर से देखिए, ये थोड़ा चला के पहले देखो, ये पहले जो होता है ये वैसे पहले आ जाता है। तो इसका जो साउंड होता है ये साउंड गाड़ी में चालू हो जाता है।
सकते हो इसको कभी भी। जैसे जो तरीका मैंने बताया हूँ तरीका अगर आप यूज़ करोगे तो जो प्रॉब्लम है बहुत इजी से आप सॉल्व कर सकते हो। अभी मैं इसको वाल और वाले जो गाइड होता है नया अंदर का ये सब चेंज होगा, नया डाला जाता है। और इसके बाद में जो पैकिंग होता है सब पैकिंग भी चेंज होता है। अभी इसको हम पूरा नया से मान लो गाइडिंग एक करके और वाल नया डाल के फिर आपको मैं ये गाड़ी को स्टार्ट करके बताएंगे। पहले आपको दिखाऊंगा कि वाल और वाल गाइड हमने नया डला चुके हुए हैं। अब इसको हम टर्नर जिसको बोलते हैं, कोई फिटर बोलता है कोई टर्नर बोलता है, हम उसके पास ले जाएंगे। इसको अच्छे से बुचिंग कराऊंगा और इसको भी वाल भी चेंज कराऊंगा। क्योंकि हमारे एरिया में टर्नर है, किसी के पास एरिया में नहीं रहता है तो कोई मैकेनिक भी करता है तो हम लोग क्या करते हैं टर्नर के पास ही करा लेते हैं, तो बहुत ईजी से काम हो जाता है उधर। दोस्तों आपको अगर पता लगाना है कौन सा हमारे गाड़ी का हाइड्रोलिक ख़राब है, जैसे दोनों ख़राब है एक ही ख़राब है, आप उसको कैसे आप चेक कर सकते हो आज ये वीडियो के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हाइड्रोलिक मतलब कैसे होता है आपको दिखा रहा हूँ। अभी फिटिंग है, अभी हमने ओपन नहीं किए हुए हैं। अभी ये देख लीजिए, अभी इसको यहाँ से आपको स्क्रू ड्राइवर से ताकत नहीं लगा रहा हूँ, जैसे देख लीजिए ताकत इसमें ज़रूरत भी नहीं लग रहा है। ये हो गया आगे वाला और ये पीछे वाला लेके आ रहा हूँ आपको। यहाँ स्क्रू ड्राइवर लगा रहा देखो ताकत ये एकदम परफेक्ट सही है। और ये देख लीजिए ख़राब हो चुका हुआ है। तो हाइड्रोलिक समझ लो 100% इसका एकदम ख़राब हो चुका हुआ है, तो इसको चेंज करना पड़ेगा। ये देख लीजिए, तो ये चेंज करेंगे तो जो इसका साउंड होता है टिक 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 करने का साउंड बहुत चीज़ से होता है। आप सोचोगे मैं एक ही बता रहा हूँ, एक ही वीडियो में मैं आपको सब कुछ बता दूंगा कि क्या क्या चीज़ से प्रॉब्लम होता है। हाइड्रोलिक चेक इसी तरीके आप इसको चेक कर सकते हो। और इसमें आपको और भी चेक करना है। इसमें एक बोल्ट आता है, बोल्ट कहाँ से आता है आपको वो भी बता दे रहा हूँ। यहाँ एक नीचे देखो, मेरा हाथ यहाँ है, ये देख लीजिए आपको दिख रहा होगा। यहाँ 8 नंबर का 2 बोल्ट है। यहाँ इसमें जाली आती है। अगर जाली पूरा भरा हुआ रहेगा, इससे मतलब एकदम ख़राब हो चुका हुआ रहेगा, जाम हुआ रहेगा, उसके ऊपर आके ऐसे कचरा वगैरह आके, तो उसके वजह से ऑयल ऊपर नहीं चढ़ता है, तभी भी टिक टिक साउंड आता है। तो ये सब चीज़ आपको चेक करना चाहिए। तो अभी जो प्रॉब्लम होता है बहुत ईजी से आप उसको सॉल्व कर सकते हो। अब इसको हम ओपन करते हैं, ओपन करके आपको दिखाएंगे क्या चीज़ कैसे इसको समझ लो निकाला जाता है। फिटिंग जो साउंड होता है कभी कभी क्या होता है, इसका भी होता है, यहाँ से टूट जाता है पिन। देखिए अभी बराबर परफेक्ट काम कर रहा है, तो आपको दिखा दे रहा हूँ। खोला हो तो मैंने, ये देखिए ये काम समझ लो बराबर कर रहा है। देख लीजिए यहाँ से टूटा हुआ नहीं है, बैलेंस से बराबर है। तो कभी कभी ये भी टूट जाता है, तो वापस रिपीट कर रहा हूँ, तो इसका भी साउंड आता है टिक टिक करके। और ये जो गियर होता है ये आगे वाला गियर है, जिसमें डबल डॉट 3 डॉट रहता है, वो इसमें फिटिंग होता है। लेकिन दूसरे वाले में फिटिंग नहीं होता है। कभी भी ध्यान देना चाहिए। टिक टिक आवाज़ जो साउंड होता है बहुत सारे चीज़ से होता है टिक टिक साउंड, तो आप ये सब चेक कर लेना चाहिए। ये देखिए बराबर लेके आए इसका, जिससे वाल गाइड हमने इसको फिटिंग भी कर दी है। ये देखिए फिटिंग हो गया। अब इसके बाद में इसका जो होता है उसका एक और भी साउंड आ रहा है, आपको ये बता रहा हूँ मैं। यहाँ देखिए 2 पड़ा हुआ है, देखो 1 ये 2, कभी कभी इसका भी साउंड आ। ये देखिए जो सामने दिख रहा है आपको, ये दोनों, इसको बोला जाता है हाइड्रोलिक। इसका भी अगर ख़राब हुआ रहेगा तभी भी साउंड आता है टिक टिक करके। आपको नया अगर लेने जाओगे, एक का प्राइस अभी है 880 रुपये इसका प्राइस है। अभी हमने दोनों भी चेंज कर दिए, और जो वाल था हमने वाल गाइड भी बना दिए। तो इसका जो आवाज़ होता है, अभी आवाज़ समझ लो आपको सुनाऊंगा कि कैसे इसका आवाज़ आ रहा है। अभी तो हमने इसको ओपन किया हूँ, तो ओपन अभी फिटिंग करने के बाद फिर आपका इसका साउंड सुनाता हूँ। और भी एक वीडियो के अंदर मैं आपको और भी बताने जा रहा हूँ, क्योंकि इधर देखिए 2 गियर लगा हुआ रहता है। ये दोनों गियर आपको अगर सेटिंग करना है तो सेटिंग कैसे होता है आपको तरीका बता रहा हूँ। इधर देख लीजिए,
इधर और इधर 13 नंबर का पाना लगता है, अंदर एडजस्ट होता है ये। ऐसे आगे पीछे इसको करोगे, ये देख लीजिए, इसको एडजस्ट करना पड़ता है। तो हमने एडजस्ट भी कर दिया। एडजस्ट करने के बाद आपको क्या देखना है, ये देख लीजिए, ये देखिए, ये ऐसे एकदम पूरा फुल टाइट नहीं रहना चाहिए। अगर फुल टाइट है तो समझ लेना बराबर बैठा हुआ नहीं है। तो आपको इसको से हल्का से सेटिंग करना है। सेटिंग करने के बाद आप इसको फिटिंग अच्छे से कर देना है, तो इसका भी साउंड आता है। अब आपको थोड़ा से एक सिंपल बता दे रहा हूँ, एक खोल के आप गौर से देखिए। तो इसमें एक ही वीडियो मैंने आपको समझ लो 3-4 चीज़ बता दे रहा हूँ मैं। इसको मैं एक ढीला करके आपको सिंपल दिखा दे रहा हूँ मैं। ये देखिए ढीला हो गया। अभी आप गौर से देखिए, एक जो गियर होता है ये आगे पीछे गियर होता है। ये देखिए अभी मैं ये अंदर वाला, ये देखिए ये आगे पीछे होता है गियर। अभी देखिए नहीं हो रहा है, अभी हो रहा है। अभी ये देखिए, अभी देखो और भी करूँगा तो और होता है। ये गौर से देखिए, गियर आगे पीछे होता है, देखिए, ये देखिए। तो इसको सेटिंग करने के बाद आपको इसको चेक करना है। देखो अभी जाम हो गया तो सेटिंग बराबर नहीं है, थोड़ा हम इसको ऐसे कर देते। ये देखिए अभी फ्री हो गया, बराबर हो गया। ये समझ लो टाइट। अभी इसको बराबर एकदम फुल टाइट कर देना चाहिए। अब इसको हम पूरा फिटिंग करने के बाद इसका आपको साउंड सुनाता हूँ। हमने इसमें 2 चीज़ चेंज की है। आवाज़ जो होता है 3 चीज़ से ज़्यादा करके होता है, कभी भी ज़्यादा करके 3 चीज़ से। वाइल अगर ऊपर नहीं चढ़ता है फर्स्ट नंबर तभी भी प्रॉब्लम होता है, आवाज़ आता है। सेकंड नंबर ये जो होता है गियर के अंदर बूच आता है, बूच कट जाता है तभी भी आवाज़ आता है। जो आपको बोला था हाइड्रोलिक जो ख़राब रहेगा तभी भी उसमें साउंड आता है, और जो वाल ख़राब रहेगा तभी प्रॉब्लम देता है। पहला वाइल, सेकंड कभी कभी ये जाता है, तीसरा ये, चौथा वाल, पांचवा जो होता है वाइल नहीं आता तभी भी साउंड आता है। कभी भी आप इसको चेक कर लेना चाहिए वाइल आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जो तरीका मैंने बताया हूँ, पहले आपको सब ये चीज़ पहले खोलना है। जैसे जो किक के साइड में, जो राइट साइड में हो, कवर खोल के चेक कर लेना चाहिए। ये आवाज़ के लिए सब चीज़ प्रॉब्लम होता है। फर्स्ट वाइल, सेकंड है, थर्ड है, फोर्थ वाल का। वापस रिपीट कर रहा हूँ। अब आपको स्टार्ट करके दिखाने जा रहा हूँ गाड़ी को, थोड़ा पूरा फिटिंग करने के बाद।